Hello everyone, welcome to Pratham Test Prep. My name is Pratik Pradhan, and in this video we are going to discuss about a topic जो पहले आपको कभी पढ़ाया नहीं गया, but definitely कहीं ना कहीं आपने उसको use किया है. The topic's name is logical reasoning. Class 12 तक logical reasoning as a subject कभी आपको पढ़ाया नहीं गया था. So in this video we will be introducing ourselves with logical reasoning. Many of us find it very comfortable. The reason being कि हमें ज्यादा फॉर्मूले नहीं रटने होते हैं, इसके अंदर ज्यादा थ्योरम्स नहीं अप्लाई करनी पड़ती हैं. सो व्हेन आई टॉक अबाउट लॉजिकल रीजनिंग, टू क्वेश्चंस दैट कम इन आवर माइंड आर, फर्स्ट, इज इट इम्पॉर्टेंट? क्या लॉजिकल रीजनिंग इम्पॉर्टेंट है? एंड अगर लॉजिकल रीजनिंग इम्पॉर्टेंट है तो हाउ डज इट हेल्प? हमारा हेल्प कैसे करता है लॉजिकल रीजनिंग? सो टू आंसर द फर्स्ट क्वेश्चन, इज इट इम्पॉर्टेंट, भाई इम्पॉर्टेंस कहाँ होगा इफ इट इज आस्क्ड इन एंट्रेंस एग्जामिनेशन. एंड यस, there are many entrance examinations जहाँ पे logical reasoning पूछा जाता है. So if I talk about management specific examinations, DU JAT 25 questions out of 100 from logical reasoning, I am Rohtak में 40 questions, Narsimhanji में 40 questions, St Javiers में 20, Symbiosis में 40, IP के BBA में 40, Christ University में 20 questions from logical reasoning and 20 separate for DI. DI is also a part of logical reasoning. जामिया के BBA में 20 questions, मणिपाल यूनिवर्सिटी में 25, भारतीय विद्यापीठ में 60 questions are there. So, is it important for management specific examination? If you are preparing for management examination, logical reasoning section is important for you. If I talk about law related examination में the first exam that comes in your mind is CLAT. क्या CLAT में logical reasoning पूछा जाता है? Yes. So recently there have been some changes in the pattern of CLAT, but speculations are कि नंबर ऑफ क्वेश्चन या तो रिड्यूस होंगे एज इट इज होगा. तो क्लैट में भी लॉजिकल रीजनिंग के अंदर 35-40 क्वेश्चन टेंटेटिव आएंगे ही आएंगे. लॉजिकल रीजनिंग सेक्शन इज देयर इन क्लैट. एलेट के अंदर भी 35 क्वेश्चन, सिम्बायसिस के अंदर 60 क्वेश्चन, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी 20 क्वेश्चन फ्रॉम एलआर, 20 फ्रॉम डीआई, जामिया के लॉ में 40 क्वेश्चन. सो इज इट इम्पॉर्टेंट फॉर लॉ रिलेटेड एग्जामिनेशन? यस, इट इज इम्पॉर्टेंट. Not only management or law, if you are preparing for any other examination like mass communication, hotel management, BCom, eco honors, to kya wahan pe important hai? Ha, wahan pe bhi important hai. If I talk about NCHMCT, 30 questions, IPHM, 45 questions, Christ University Hotel Management, 20+20, IP BCom honors mein 60% of the questions are for logical reasoning section. जिसमें से 25 is purely from logical reasoning, 35% is from data interpretation. So take any examination, be it from management, be it from law, be it from any other stream, आपके लिए logical reasoning section is very important. And now that you know it is important, now that you know it is asked in almost all major examination that you are and you will be preparing for, तो how does it help? To answer our second question, how does it help? हमारे पास एक question है. इस क्वेश्चन को हम पहले मैथ के थ्रू सॉल्व करेंगे. ऑफ कोर्स ये मैथ का क्वेश्चन है, मैथ के थ्रू सॉल्व करेंगे एंड देन फिर मैं आपको बताऊंगा कि अगर हम लॉजिकल रीजनिंग के हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते तो कितने इजीली सॉल्व कर पाते, राइट? सो फर्स्ट लेट्स गो थ्रू द क्वेश्चन. क्वेश्चन सेज कि थ्री जेनरस फ्रेंड्स ईच विद सम मनी रीडिस्ट्रीब्यूट द मनी एज फॉलोज. सैंड्रा गिव्स इनफ मनी टू डेविड एंड मैरी टू डबल द अमाउंट ऑफ मनी ईच हैज. David then gives enough to Sandra and Mary to double their amounts. And finally, Mary gives enough to Sandra and David to double their amounts. If Mary had 11 rupees at the beginning and 17 at the end, what is the total amount that all three friends have? तो एक तरह से अगर मैं इसको मैथ के थ्रू सॉल्व करूं तो मैथ क्या कहता है? ज़ूम करने को कहता है. तो मैथ ये कह रहा है कि लेट्स से Sandra के पास पहले S अमाउंट था, डेविड के पास डी अमाउंट था और मैरी के पास एम अमाउंट था. इनिशियली तो इतना ही था इनके पास. लेट्स अज्यूम, या जस्ट अज्यूमिंग. तो क्या हुआ? सैंड्रा गेव सम मनी टू डेविड एंड मैरी टू डबल देयर अमाउंट. दैट मींस कि पहले डेविड के पास अगर डी था, सो नाउ इट विल बिकम हाउ मच? इट विल बिकम डी प्लस डी विच इज ट्वाइस ऑफ डी. दैट मींस कितना एड किया? डी एड किया. मैरी के पास पहले एम था, तो नाउ इट विल बिकम हाउ मच? नाउ इट विल बिकम ट्वाइस ऑफ एम. बट कुछ और भी करना है क्या? हाँ, ऑफकोर्स. सैंड्रा के पास अगर एस रुपीज था तो एस में से उसने डी रुपीज डेविड को दे दिया एंड एम रुपीज उसने मैरी को दे दिया. सो नाउ सैंड्रा इज लेफ्ट विथ हाउ मच अमाउंट? सैंड्रा इज लेफ्ट विथ दिस अमाउंट. सेकेंड
रिडिस्ट्रीब्यूशन में क्या हुआ, सेकंड रिडिस्ट्रीब्यूशन में डेविड ने कुछ अमाउंट सेंड्रा को और मैरी को दिया टू डबल द अमाउंट. सो दैट मींस डेविड गेव सम अमाउंट टू मैरी जिससे कि उसका डबल हो गया. दैट मींस कितना और दिया उसने, ट्वाइस ऑफ एम और दे दिया, तो ये फोर टाइम्स ऑफ एम बन गया. सेंड्रा के पास जो एस माइनस डी प्लस एम था ये ट्वाइस ऑफ एस माइनस डी प्लस एम हो गया. दैट मींस जितना अमाउंट यहां पे था उतना अमाउंट उसने और दे दिया. सो इट विल नाउ बिकम ट्वाइस ऑफ एस माइनस डी प्लस एम. नाउ भाई डेबिट के पास कुछ पैसे तो कम हुए थे, कितने पैसे कम हुए थे, तो इनिशियली ही हैड ट्वाइस ऑफ डी, उसमें से ट्वाइस ऑफ एम उसने मैरी को दे दिया एंड उसी में से ट्वाइस ऑफ सॉरी एस माइनस डी प्लस एम ऑफकोर्स जो यहां पे अमाउंट था उतना उसने और दे दिया. सो इट विल बिकम एस माइनस डी प्लस एम. हम देख सकते हैं कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है इक्वेशन अभी, लेकिन एक और स्टेप बचा हुआ है. वो स्टेप क्या है कि मैरी जिसके पास पहले यहां पे फोर टाइम्स ऑफ एम रुपीस था उसने डेबिट को और सेंड्रा को कुछ पैसे दिए सो दैट डेबिट का जो इनिशियल वैल्यू था, इनिशियल नहीं जो नेक्स्ट अभी यहां पे लेटेस्ट वैल्यू था वो डबल हो जाए एंड सेम गोज फॉर सेंड्रा. सो सेंड्रा के पास ट्वाइस ऑफ एस माइनस डी प्लस एम था तो इस डबल होके कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वाइस ऑफ एस माइनस डी प्लस एम विच विल बी फोर टाइम्स ऑफ S माइनस डी प्लस एम. सो आप देख सकते हो इक्वेशन बनता जा रहा है, इक्वेशन बनता जा रहा है. अब यहां पे भी हमें देखना है कि ये पूरा अमाउंट भी ट्वाइस हो गया. सो इट विल नाउ बिकम ट्वाइस ऑफ 2D माइनस 2M माइनस S माइनस डी प्लस एम. ये पूरा का पूरा मेरा एक इक्वेशन बना. एंड ऑफकोर्स अगर इसके पास 4m था तो 4m में से कुछ तो देगा. 4m में से कितना दिया था, यहां पे उसने ट्वाइस ऑफ s माइनस डी प्लस एम दिया तो यहां पे माइनस करूंगा ट्वाइस ऑफ s माइनस डी प्लस एम. एंड ऑफकोर्स यहां पे जो अमाउंट था इतना भी तो देना पड़ेगा डेबिट को, तो डेबिट को उसने कितना दे दिया था 2d माइनस 2m माइनस S minus D plus M. So now tell me honestly, कितना इजी है हमारे लिए. बट अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ. अभी क्वेश्चन ये कह रहा है कि इनिशियली मैरी के पास 11 रुपीज थे एंड लास्ट में उसके पास कितने रुपीज बच गए, 17 रुपीज. दैट मीन्स दिस इंटायर इक्वेशन इज नाउ इक्वल टू हाउ मच, दिस नाउ इज इक्वल टू 17. तो अब मैथ क्या कहता है, मैथ ये कहता है कि M equals to 11 को यहां पुट कीजिए एंड देन यहाँ पे आपका जो इक्वेशन है उसको 17 से इक्वेट कीजिए, वहां से एस या डी की जो भी वैल्यू आ रही है उसको यहाँ पुट कीजिए वहां पुट कीजिए एंड डेफिनेटली इट इज गोइंग टू टेक अ लॉट ऑफ टाइम. एंड क्या एंट्रेंस एग्जाम में हमारे पास इतना टाइम होता है, आंसर इज नो. तो मैथ के थ्रू इस क्वेश्चन को करना हमारे लिए सही नहीं होगा, राइट. सो हाउ टू सॉल्व इट, बेसिकली कैसे मैं इसको शॉर्टन कर सकता हूँ, कैसे मैं इसको पीस ऑफ केक बना सकता हूँ, लेट्स सी. So, अगर इसी क्वेश्चन को मैं लॉजिकली सॉल्व करूं तो मैं अपना एक लॉजिक अप्लाई करूंगा इस क्वेश्चन के लिए. क्या है वो लॉजिक जरा देखते हैं. सो यहां पे हमें ये बस ध्यान रखना है कि लेट्स जस्ट थिंक ऑफ दिस, मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेके आपको समझा रहा हूं कि मान लीजिए सेंड्रा के पास यहां पे 10 रुपीज था, डेविड के पास यहां पे 20 रुपीज था. एंड सेम सिनेरियो मैं आपके लिए दे रहा हूं कि लेट्स से मैरी गेव सम अमाउंट टू सेंड्रा एंड डेबिट टू डबल देयर अमाउंट. तो सेंड्रा के पास अब कितना हो जाएगा, सेंड्रा के पास अब 20 रुपीज हो जाएगा एंड डेबिट के पास 40 रुपीज हो जाएगा. सो नाउ इफ समवन आस्क्स कि कितना पैसा मैरी को देना पड़ा था, तो आप यही कहोगे ना कि यहां पे उसने 10 रुपीज दिया था और यहां पे उसने 20 रुपीज दिया था. सो ऑल टुगेदर उसने कितने पैसे दिए थे, ऑल टुगेदर उसने 30 रुपीज दिए थे विच इज इक्वल टू हाउ मच, विच इज इक्वल टू द सम ऑफ इनिशियल वैल्यू दे हैड. यहां पे 10 और यहां पे 20, तो भाई इन दोनों का जितना सम था उतना ही और दोगे तभी तो इनका डबल हो जाएगा, राइट. तो मैरी को उतने ही पैसे देने पड़ेंगे जितना इनिशियली इनके पास है. सो इनिशियली इनके पास अगर 30 है तो मैरी को 30 और देने पड़ेंगे सो दैट इनका अमाउंट डबल हो जाए. और इसी चीज को अगर मैं अप्लाई करता हूं तो ये क्वेश्चन मेरे लिए बहुत सिंपल हो गया है. जरा देखते हैं कैसे. सो लेट्स से सेंड्रा के पास एस था, यहां पे डी था और यहां पे एम था. इनिशियली मैरी के पास कितने अमाउंट था, मैरी के पास इनिशियली 11 रुपीज था, ये क्वेश्चन में दे रखा है.
नाउ मैरी के पास अगर 11 रुपीज था, सेंड्रा ने मैरी को कुछ पैसे दिए होंगे तो कितने हो गए होंगे? ट्वाइस हो गया होगा, दैट मीन्स 22. अब डेविड ने भी कुछ पैसे दिए होंगे तो ट्वाइस हो गया होगा, दैट मीन्स इट वुड हैव बिकम 44. इट्स नाउ इज 44 एंड देन मैरी ने जब कुछ पैसे दिए तो नाउ शी इज लेफ्ट विथ 17 रुपीज. कितने पैसे देने पड़े इसे? इसे 27 रुपीज देने पड़े. किसे देने पड़े? तो ये 27 रुपीज उसे डेविड और सैंड्रा को देने पड़े. टू डबल देयर अमाउंट, दैट मीन्स यहां पे सेकेंड लाइन में सैंड्रा और डेविड के पास जो पैसे होंगे उसका सम कितना होगा? उसका सम होगा 27. सो दैट मीन्स इन दोनों के पास 27 और मैरी के पास 44. 27 प्लस 44 रुपीज इक्वल टू 71 रुपीज. तो माई आंसर इज 71 रुपीज. यानी कि उतने ही पैसे मैरी को देने पड़ रहे हैं जितना इनिशियली इनके पास था. अभी हमने एक छोटे से एग्जाम्पल से इस चीज को समझा था, राइट? सो यहां पे इनके पास अगर 27 था और मैरी के पास 44 रुपीज है तो टोटल 71 रुपीज है. एंड माइंड दिस कि यहां पे रिडिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं. यहां पे कोई आपको कह रखा मनी को रिडिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं. ऐसा नहीं है कोई मनी एक्स्ट्रा लेके आ गया या कोई मनी कहीं और छोड़ के आ गया. ये तीनों आपस में ही पैसे की लेन देन कर रहे हैं. सो डेफिनेटली जितना इनिशियल अमाउंट यहां पे होगा उतना इनिशियल अमाउंट यहां पे भी होगा, उतना ही अमाउंट यहां पे भी होगा, उतना ही अमाउंट यहां पे भी होगा. So my answer is 71. And hardly you would have taken 10 seconds to solve this question. जहां पे आप मैथ के थ्रू 1 मिनट 2 मिनट लेने वाले थे, वहां पे 10 सेकेंड लॉजिकल रीजनिंग के थ्रू आपने सॉल्व कर लिया. सो दिस इज द पावर ऑफ रीजनिंग, दिस इज द इंपॉर्टेंस ऑफ रीजनिंग, दिस इज हाउ इट हेल्प्स. बिकॉज किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में टाइम मैनेजमेंट जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, राइट? सो Now we know कि reasoning क्या है, reasoning क्यों important है. तो आगे आने वाले जितने भी videos होंगे वहां पे मैं आपको reasoning से related क्या concepts हैं, reasoning से related क्या क्या past year questions आए थे, and what are some tips and tricks that you need to know for reasoning to excel in reasoning section of any entrance examination. Till then, stay tuned. Thank you.